यॉनिंग। जमाई लेना भी एक नेचुरल प्रोसेस है, मगर अब यहाँ सवाल ये उठता है कि हमें आखिर जमाई क्यों कर आती है और इसकी क्या साइंसी वजह हो सकती है। एक आम इंसान दिन में 1 दर्जन से भी ज़्यादा बार जमाई लेता है। साइंस के मुताबिक तो जमाई लेने का अमल माँ के पेट में ही शुरू हो जाता है। ये प्रोसेस हमल के 2nd ट्राइमेस्टर में शुरू हो जाता है। जमाई लेने की कई वजूहात बताई गई हैं, मसलन जब हम थक जाते हैं तो जमाई आती है, या फिर बोरियत का एहसास होता है तब भी हमें जमाई महसूस होती है। वैसे तो साइंस इसकी असल वजह मालूम करने से अब तक कासिर है, मगर एक वजह यह भी बताई जाती है कि जब हमारे जिस्म में ऑक्सीजन की कमी हो तो हम जमाई लेकर उसकी कमी को अपने अंदर पूरा करते हैं। जब हम ज़्यादा देर तक कमरे में रहें, घबराहट महसूस करें या फिर कोई ऐसा काम करें जो हमें नापसंद हो तो नतीजतन हमें जमाई आती है।